गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ओपन योर बुक्स एट पेज नंबर 50. ओके, सो ऑन दिस पेज वी कैन सी फ्यू वर्ड प्रॉब्लम्स, इजंट इट? लेट अस सॉल्व दिस. लेट अस सी द फर्स्ट वन. अ वुमेन मेक्स डॉल्स. वी कैन सी अ वुमेन हियर एंड व्हाट शी मेक्स सम डॉल्स. ईच डॉल हैज़ अ रेड रिबन एंड अ ब्लू रिबन. इफ यू ऑब्जर्व द डॉल्स केयरफुली, वी कैन सी अ रेड रिबन एंड अ ब्लू रिबन ऑल्सो. How many ribbons does she need to make 125 dolls? What the woman wants to do? She wants to make 125 dolls. वो 125 dolls बनाना चाहती है, तो उसको कितना ribbons चाहिए? तो इधर आप एक चीज़ observe करिए, we have only a single number. एक ही number है, आप कैसा करोगी? Number तो एक है, but इसमें question अच्छे से read करिए, sentence समझिए आप. Each doll, every doll में 125 dolls तो बनानी है, but every doll में उनको क्या चाहिए? एक red ribbon चाहिए और एक blue ribbon चाहिए. देखो, in the doll she has used a red ribbon, blue ribbon, red, blue, red, blue. So इन ऑर्डर टू मेक 125 dolls बनानी हो तो उसको कितने चाहिए? 125 रेड रिबन्स, RR मीन्स रेड रिबन्स चाहिए, एंड 125 ब्लू रिबन्स भी तो चाहिए. सो 125 रेड रिबन्स प्लस 125 ब्लू रिबन्स, इन दोनों को हमको हाउ मेनी रिबन्स, टोटल कितने रिबन्स चाहिए? सो वॉट वी कैन डू हियर इज वी आर जस्ट गोइंग टू एड दिस टू, 125 रेड और 125 ब्लू एड करेंगे तो उसके टोटल रिबन्स पता चलेंगे. एंड वी नो दैट वेल एडिंग वी to start from one side. 5 plus 5 10, 1 will be carried over, 2 1 3 3 2 5, 1 plus 1 2 250 ribbons. Varun has 229 cards. How many cards? Varun has 229 and Varsha has 135. This girl is named Varsha. She has 135. How many cards do they have all together? All together, see the word all together. So दोनों के पास मिला के कितने हैं? 229 Varun has and 135 Varsha has. If we are going to add both of these numbers, definitely we can get what the total number of cards. 9 plus 5 fingers open करिए. After 9 10 11 12 13 14 4 and 1. So 2 plus 1, 3, 3 plus 3 again, 6, 2 plus 1, 3, overall 364 cards, 364 cards. Now see the third one, we can see a road here and we can see houses on both sides of the road. There are 427 houses on one side of a road. Road ki ek side mein, one side means road hai, to road ki do taraf hote hai na, ek side aur dusri side. So on one side, ek side of the road mein 427 houses hai and 398 houses on the other side. Dusri side mein 398 houses hai. See, this is a road which has two sides. So ek side mein 427 houses hai and दूसरी साइड में 398. How many houses are there along the road? पूरा रोड में कितनी है? So 427 are there on one side and 398 are there on other side and we are just going to add these two. 7 plus 8 it is 15, 5 and 1 will be carried over, 2 plus 1 3, 3 plus 9. Open 9 fingers. After 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So what we are going to do is 2 we are going to write here and 1 will be carried over. So carry over ko kabhi bhulna nahi hai, isko add karenge. 1 plus 4, 5, 5 plus 3, 8. So overallly on both sides of the roads we have 825 houses. Next. Kala went to school on 180 days. She is a girl named Kala. Neha went to school on 18 days more. Kala se bhi Neha 18 days jada gayi thi. More, 18 days more. Bahut jada gayi thi. Kyunki Kala beech mein kabhi chutti le li hogi. So Kala se compare karo to Neha 18 days jada din gayi. So on how many days did Neha go to school? Neha kitna din gayi hai school? Ye aapko kaisa pata chalega? Pehle Kala to gayi hai 182 days. We know that. And Neha Kala se compare करो तो 18 डेज और एक्स्ट्रा गई, और ज्यादा दिन गई. सो ये 182 और ये 18 डेज को ऐड करेंगे तो नेहा कितने दिन गई पता चलेगी हमको. 2 प्लस 8 10, 8 प्लस 1 9, 9 प्लस 1 10, 1 प्लस 1 2. सो ओवरऑली शी हैज बीन टू स्कूल फॉर 200 डेज. कंप्लीट ईयर में 200 डेज गई थी वो. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 5.
Adil sold 148 more lemons than oranges. So पहले see the picture. We can see a man whose name is Adil. क्या नाम है बेटा? Adil. And what he is doing? He is selling fruits. वो fruits बेच रहा है. So इसने 148 more lemons. Lemons ज़्यादा बेचा. किससे compare किया? तो than oranges. क्योंकि oranges बड़े बड़े होते हैं. For 1 kg we will get 5 to 6 pieces. But lemons छोटे छोटे होते हैं. 1 kg भी लिया तो आपको 20 तक की आई जाएंगे. सो आदिल ने ऑरेंजेस से कंपेयर करो तो लेमन्स ज़्यादा भेजा. कितना ज़्यादा? 148 ज़्यादा. चलो पहले ऑरेंजेस कितना भेजा इसने. ही सोल्ड 152 ऑरेंजेस. ऑरेंजेस तो उसने 152 सेल किया. हाउ मेनी लेमन्स डिड ही सेल? सो लेमन्स कितना सेल किया? ये भी सेम अभी नेहा और कला की जैसा. सो ऑरेंजेस 152 सेल किया और लेमन्स सेल किया ऑरेंजेस से भी 148 ज़्यादा. तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो हाउ मेनी लेमन्स? वी कैन गेट द नंबर ऑफ लेमन्स व्हाट लेमन्स ही सोल्ड. इज इट ओके चिल्ड्रन? नाउ द नेक्स्ट वन. पुनीत गेव 165 गिफ्ट. सी हियर वी कैन सी अ बॉय नेम्ड पुनीत. इसने 165 गिफ्ट दिया था. किसको? अपनी फ्रेंड्स को. ईच गिफ्ट हैड अ लार्ज टॉय एंड अ स्मॉल टॉय. वी कैन सी दिस इज अ लार्ज टॉय एंड दिस इज अ स्मॉल डॉल. दिस इज अ लार्ज टेडी बियर एंड स्मॉल डॉल. इसकी बर्थडे हुई होगी. उसने रिटर्न गिफ्ट में अपनी फ्रेंड्स को एक गिफ्ट दिया जिसमें एक बड़ा टॉय भी है एक छोटा भी है. हाउ मेनी टॉयज डिड ही गिव इन ऑल? कुल मिला के उसने सबको कितना कितना टॉयस दिया? कितना गिफ्ट्स नहीं, गिफ्ट्स तो 165 है बट टॉयस, गिफ्ट में जो टॉय है एक ही है क्या बेटा? नो, ही हैज़ टू टॉयस. अगर हर गिफ्ट पैकेट में हर फ्रेंड को दो दो टॉयस मिलना हो तो कैसा करेंगे हम? पहले 165 लार्ज टॉयस मतलब टेडी बियर्स, 165 एसटी स्मॉल टॉयस. तो पूरा गिफ्ट्स तो 165 ही है बट उस गिफ्ट में कितने टॉयस है ये फाइंड आउट करना है. सी द क्वेश्चन, हाउ मेनी टॉयस डिड ही गिव इन ऑल? उसने कितने टॉयस दिया था? तो 165 बिग टॉयस, 165 स्मॉल टॉयस. दोनों को ऐड किया तो कितने टॉयस है पता चलेगा. लास्ट वन, अ पेंटर पेंटेड द फ्रंट डोर एंड द बैक डोर ऑफ 279 हाउसेस. हियर वी कैन सी अ पेंटर. अभी दिवाली आ रही है तो सबने डोर की पेंटिंग कराया अपने घर पे. तो हर घर पे फ्रंट डोर और बैक डोर किया था इसने. हाउ मेनी डोर्स डिड ही पेंट? इसने कितना डोर्स किया? ओनली 279? नहीं, हाउसेस 279 है और एवरी हाउस में एक फ्रंट डोर भी है एक बैक डोर भी है. सो फ्रंट डोर्स कितने हैं बेटा? FD मतलब फ्रंट डोर 279 एंड बैक डोर 279. सो इन दोनों को ऐड करोगे आप तो कितनी डोर्स है पता चलेगा. क्योंकि हमको हाउसेस तो 279 पता है. व्हाट इज़ आर क्वेश्चन? हाउ मेनी डोर्स डिड ही पेंट? उसने कितना डोर्स पेंट किया? एक फ्रंट डोर एक बैक डोर. दोनों 279 हाउसेस हो तो 279 डोर्स होंगे. दोनों को ऐड करिए एंड यू कैन सॉल्व. इज इट ओके चिल्ड्रन? सो रीड द क्वेश्चन केयरफुली एंड डू दिस पेज. ओके.